हेलो फ्रेंड्स, रेलवे एएलपी सीबीटी 2 का ऑफिशियल कट ऑफ मार्क्स आ चुका है। जिन जिन कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है साइको टेस्ट के लिए एएलपी वालों का, तो आपका लिंक जो है वेबसाइट पर आ चुका है। तो चलिए आपको सिंपली बता देते हैं आपको कैसे अपना शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का लिंक जो है डाउनलोड करना है, और आपको कैसे पता चलेगा कि आप उसमें शॉर्टलिस्टेड हुए हैं या नहीं, और किस तरह से आपका प्रोसेस रहेगा कट ऑफ मार्क्स को चेक करने का। तो आप यहाँ पर सिंपली देख सकते हैं, मैं आरआरबी इलाहाबाद की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। वैसे लगभग सभी वेबसाइट पर लिंक प्रोवाइड करा दिया गया है, कुछ वेबसाइट पर नहीं आया था, लेकिन जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो हो सकता है उन वेबसाइट पर भी लिंक आ चुका हो। तो मैं यहाँ पर आपको सिंपली इस पेज का लिंक दे दूंगा। यहाँ पर आपको सभी वेबसाइट देखने को मिल जाएंगी। जो भी आपका जोन है उस पर आपको क्लिक करके अपनी वेबसाइट पर चले जाना है। इसके बाद आप देखिए यहाँ पर कुछ तीन ऑप्शन दिए गए हैं। एक है रिजल्ट फॉर शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स फॉर कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट अंडर सीईएन नंबर 1/2018 फॉर एएलपी, और सेकंड है नॉर्मलाइजेशन कट ऑफ मार्क्स। यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन मार्क दिए हुए हैं, और ऊपर जो है ये है आपका मेन लिंक जिस पर आपको क्लिक करना है, स्कोर कार्ड फॉर एएलपी सीईएन नंबर 1/2018। तो यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, और इसके बाद आपको कर देना है लॉगिन। अब देखिए आपको कैसे पता चलेगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं। सिंपली आपको यहाँ पर अपने रो मार्क्स दिए होंगे, उसके बाद आपको अपने नॉर्मलाइजेशन मार्क वगैरह दिए होंगे, और आपको सबसे नीचे का ऑप्शन देखने को मिलेगा शॉर्ट लिस्टेड फॉर साइको टेस्ट, या तो उसमें आपको यस और नो लिखा हुआ होगा। अगर आपका यस है तो मतलब आपका सिलेक्शन हो चुका है, और अगर नो है तो मतलब आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो इस तरह से आपको अपने रिजल्ट चेक कर लेना है। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं, तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।